पहली बार मा बनने का एहसास काश मैं देख पाती तुम्हारे चेहरे पर मा बनने की खुशी क्या होती है चलना सिखाया तुमने हाथ पकड़के कदम से कदम मिलाके और मुझे लगा था कि मैं अपने आप ही चलने लगे हूँ मुझे क्या चाहिए हमेशा मुझसे पहले तुम्हें पता चल जाता था इंजेक्शन तो मुझे लगा था पर दर्द मुझसे ज्यादा तुम्हें हुआ था कितनी नींदे खराबगी मैंने तुम्हारी वो रात बेरात जगना और सुबा सुबा उठना जैसे तुम्हारा सारा वक्त बस मेरा ही होकर रह गया था खुद स्कूल में मेरा एडमेशन करवाया तुमने पर पहले ही दिन मुझको खुद से दूर भेजने के खयाल से ही रो पड़ी थी तब कितना समझाया था मैने तुम्हारी दादी अम्मा बन कर याद है शैतानी ओपर तुम्हारी वो डांट जिसमें प्यार असली होता था और गुस्सा एकदम नकली बुरे सपने से डरी हुई कभी कभी मैं तुम्हारे अंदर छुप जाती थी पर कभी तुम्हीं भी डरी हुई देखूंगी ये पता नहीं था जब मैं हाई फीवर में तप रही थी डर के मारे तुम्हारे हाथ पाउं ठंडे पड़ गये थे सिर्फ बुखार ही तो था मां और एक बार जब डीडील जी की आप्टिंग करने के चक्कर में जोर से गिरी थी ओपर से प्रिंसिपल की डांट कितना रोई थी मैं बॉर्ड एक्जैम में मेरा वो फेल होने का डर और फिर अच्छे नंबर से पास होने की खुशी अरे मुझसे ज्यादा तो तुम ना चुटी थी मां थोड़ी बड़ी होने पर जाने अंजाने मेरे अपनी एक अलग सी दुनिया बनने लगी थी तुमसे दूर मुझे ऐसा लगने लगा था कि तुम मुझे समझ नहीं पाते डाटना जगरना और फिर मनाना जैसे लगा ही रहता था दोस्तों के साथ मस्ती मजाक वाली नहीं नहीं यादें बंदी गई पर इन सब में मैं एक पुरानी दोस्त को कब भूल गई मुझे पता ही नहीं चला मैं अपने कान की धुन में खोस ही गई थी देख नहीं पाई कि कितनी नींदे खराब की तुम्हारी इस बड़ी बच्ची ने ना कभी तुम्हारी फिक्र समझ पाई ना तुम्हारी खामोशी सुन पाई तुम्हें मुझे क्या कुछ नहीं दिया मा लाइफ के हर खुबसूरत मोड पर हाथ दिया मेरा साथ दिया मेरा ख्याल रखा पर पता नहीं आज तुम्हारी बदमाश बेटी को ये सारी बातें अचानक कैसे याद आ रही है जैसे एक ही पल में सब समझा गया सच में आज मैं सिर्फ मां ही नहीं फिर से एक बेटी बन गई हूँ सारी मा झाल